ऐसे कौन सी मेकिंग मेरी मंजिल है। बहुत हो गया भाई यार, प्लीज बस बहुत है बहुत। सर जी आगे रिकॉर्ड होंगी भैया। आज तो प्यारा लगेगा। तीन बकरे ये तो बहुत खतरनाक काम है। हम तेरे शहर में आए हैं। व्लॉग करना है मुझे, व्लॉग करना है, व्लॉग करना है। जानी वैसे सामान किस में लेके जा रहे हैं? यानी देखने और कहने का तो ये गाड़ी है, लेकिन हमने बनाई है तो ये क्या मतलब? यानी पीछे दिखा। भाई पता लगे काम किया है क्या हो गया है। ये भाई खाना सोखा नहीं है। चलिए यार एक दो पहले खाना बाद में करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप और कैसे लग रहे हैं? हाँ दोबारा भाई मैं रेडी नहीं था। नहीं दोबारा 1 2 कहते हैं 1 2 3। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप और कैसे लग रहे हैं हम? तो वेलकम टू माय अनदर ब्लॉग। आज का ब्लॉग बहुत ज़्यादा स्पेशल होने वाला है। आज का ब्लॉग स्पेशल इसलिए होने वाला है, स्पेशल क्यों? यार तुम्हें एक अच्छा मिनट भला भाई, पता है, मैं इन्हें बता रहा हूँ पहले। यार आप लोग थकते नहीं हो इसकी शक्ल देख देख के यार? बड़ी हिम्मत यार, शक्ल है। मतलब यार ऊपर से जिगरा चेक करो। छोड़ो यार। वेलकम टू आवर अनदर व्लॉग, यही कहते हैं ना इंग्लिश में ना। ये तो हमारे नए व्लॉग में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। हम दिल की ठाठ आगे बोलने दो, बोलो भाई। हमसे ना हो रहा। चले जी, आज का ब्लॉग स्पेशल इसलिए होने वाला है कि आज हमारे आ रहे हैं यार, और आपको पता है हमारे यार तो हैं लजपाल। तो आज का ब्लॉग स्पेशल। अब सबसे पहले आपको बताऊँ क्यों होने वाला है। आज का ब्लॉग जो असली तौर पे अगर बनाया जाना था वो ये था कि मेकिंग का होना चाहिए था, लेकिन मेकिंग की हम इसलिए यार मैं पहले हाथ ऐसे कर लेता हूँ, ये हाथ हिलाते रहेंगे। मेकिंग का ब्लॉग इसलिए हमने नहीं बनाया क्योंकि मेकिंग का ब्लॉग पहले हमने मेकिंग ब्लॉग पहले बना चुके हैं। आपने अगर नहीं देखा तो तकरीबन स्टार्टिंग में जाएँ तो तकरीबन नंबर 4 या 5 पे ब्लॉग था दमपुख्त, मटन दमपुख्त मेकिंग। तो वो मेकिंग ये ऐसे कौन सी मेकिंग होती है? मेकिंग ये तो समझ आती है। मेकिंग ये कौन सा लेबल लगा रहा है मैं इस तरह करूंगा ना तो एडिटिंग में बाद में इसके अंदर मटन दमपुख्त आ जाएगा। अच्छा भाई ये अब इसलिए आपको मैंने पता है ये किया चीजें तो ठीक है। मोस्टली जो मेरे ब्लॉग्स है वो तकरीबन यारों के ऊपर होते हैं, लेकिन आज जो हमारे यार हैं कुछ नए आ रहे हैं जो पहले किसी ब्लॉग में नहीं आए। अभी मैंने एक बात की है वो मैं कर नहीं सकता ऑन स्क्रीन ऑन रिकॉर्डिंग। नहीं तू कर, नहीं बस नहीं तो कर रहने दे। नहीं मैं नहीं कर सकता यार, आई एम सॉरी। मेरा बहुत अच्छा भाई है, ऐसे गुस्सा कर जाएगा। काली शक्ल काली है ना, आगे खुद समझ आगे समझदार बंदा समझ ये मेरे सकता ऊपर नहीं कह रहे काली है ना काली शक्ल, ये कोई और है। अच्छा आज इस तरह है कि हम काफ़ी, आपको पता है तकरीबन 2 या 3 हफ्ते हो गए थे फ्रेंड्स की गैदरिंग नहीं की यार, बोलना तो 2 से 3 हफ्ते हो गए थे फ्रेंड्स की गैदरिंग अभी तक नहीं कोई कर लेते हैं। क्यों नहीं की, हम दसान की है। तो वो एक्चुअली मैं लाहौर था ना, तो वो फिर मैं जरा टाइम नहीं दे रहा था इनको, तो बस इसलिए। तुझे बुलाया आज? कसम खा कि जब मैंने तुझे कहा अच्छा वैन कल तो टाइम था, तूने क्या कहा यार क्यों? मैं अभी मैसेज भी दिखा सकता हूँ। ये जो है ना ये, हाँ एक बंदे ने मुझे नहीं बुलाया, उसका मुझे अफसोस है। वो राणा साहब अच्छा लिंगराम लिंगर ऑफ होता है क्या ऑन होता है? ऑन। अच्छा जो भी करो अपने काटने ही है। ये भी सही है। ये भी अच्छा था। चलो यार क्या भी दिमाग खाई जा रहा है। चल बोल दूँ। चलो बोलो जान भाई, बोलो बोलो। अच्छा तो साथ साथ अब ये सर बात इतनी है यार, पूरी कि करने दो, मेरे भी तो पूरी सर इतनी लंबी चली गई है। बात ये है कि आज है भाई दमपुख्त पार्टी है, हमको डिनर बारबेक्यू नाइट है जिसमें हाँ। जो है वो बारबेक्यू नाइट तो नहीं है, हैं? बारबेक्यू नाइट तो नहीं है भाई यार बारबेक्यू है और वो बकरा है, उसको जो है ना वो पूरे का पूरा पकाया हुआ है। यही है ना भाई, ये सीधी सी बात है। इससे ये हम पहले कर आज रहे पहले हैं। किसी भी ब्लॉग में हमने बॉनफायर नहीं की थी, तो आज प्रॉपर बॉनफायर है। देखिए मार सब दिखाए, ये भी आपने मिट्टी बिछाई है। नहीं ये मैंने चाहिए। तो प्रॉपर अच्छा उससे पहले अगर जगह की बात की जाए तो सबसे पहले हम परेशान थे कि जगह क्या करें। पहले रूफटॉप का सोच रहे थे, 1% भी टेंशन नहीं ली, चवले मारा है। जिसकी टेंशन है ना वो बंदा अभी तक दफ्तर में बैठा है ऐसे। इसको किया करा है, सारा कुछ मिल गया, आगे अभी नंबर बनाई जा रहा है। अल्लाह की कसम ये अब आया, हम सुबह से मेरा सामान बल्कि मेरे वही आपके साथ ही थे, ये सामान वगैरह कलेक्ट कर रहे हैं। अच्छा देखने में लग रहे थे VIP कल्चर, लेकिन प्रॉपर काफ़ी सामान में काफ़ी टाइम लग गया। तो सबसे पहले जगह की मैं जैसा बात कि आपको करूं, गधा जगह गाड़ी के पे पहले बताया था। हाँ गधा गाड़ी पे आया
जगह की बताऊँ तो हम परेशान थे कि जगह कौन सी करें। पहले हम सोचे थे रूफ टॉप करें, फिर कभी सोचे थे किसी दोस्त का या अपना कोई डेरा वगैरह, कोई हॉल रूफ टॉप भी यही है, डेरा भी यही है। हम लोग नीचे थे ना तो बर्फबारी हो रही थी, ऊपर है स्नोबॉलिंग होने लग गई है। चीजें दोनों एक है। एक ही है, मतलब ये क्या है? रूफ टॉप जनता जानना डेरा। चाहती है ये क्या है? डेरा। जवाब चाहिए। आपको पता है आपके घर में 60-65 इंच का सेंसर बोर्ड लगा हुआ है और आप फिर ऐसी हरकतें, अश्लील हरकतें कर रहे हो। अच्छा। आपको शर्म आनी चाहिए विकी। फिर आपको पता है यार आ रहा है, यार है स्पेशल, तो यारों के लिए जरा जगह भी तो स्पेशल होनी चाहिए। तो फिर और हमारा किसी जो- को यही कहेगा चुकी रखता है ऐ नहीं फजूल। मुझे कहता यार तू नहीं आएगा, तू मेरा यार है यार, तू तेरे तू नहीं आएगा कैसे होगा? अब हर बंदे को ये लाइन चेपी जा रहा है। देखे ना, सबके लिए इंडिविजुअली बनाई थी, अब ये आ गया तो क्या करें, मैं स्पेशल तेरे लिए ये इंतजाम किया था। ओके तो नाम भी आता तब भी होना था ये। तब भी होना था ये। हाँ तेरे नाम पे। ये अब ये भी क्या तो मेरे फेवर में बोलो। तो जो आज हमारा वेन्यू है वो है जिम खाना बिहाड़ी। पहले आपको अरेंजमेंट सिखाता हूँ। अच्छा, आप लोग कह रहे होंगे कि यार ये बस थोड़ा सा अरेंजमेंट्स और इसको कह रहा है अरेंजमेंट्स। यार ये आपको देखने में इसलिए थोड़ा लग रहा है, हमें पता है हम सुबह से लगे हुए हैं ये चीज़ें वगैरह इकट्ठी कर रहे हैं। और सिर्फ ये नहीं है, ज़ाहिर बात है जो खाना भी है, प्रॉपर इंतज़ाम वगैरह है, वो सारा कुछ है। तो अब सबसे पहले आपको थोड़े अरेंजमेंट सिखाता हूँ। और मेरी हालत बहुत बुरी हुई पड़ी है, ज़रा पहले एक दफ़ा घर से मैं रेडी होया हूँ। आपको थोड़ा सा हिस्ट्री के बारे में बताते चलेंगे। दम कुक जो है वो कब मतलब स्टार्ट हुआ था, किसने इन्वेंट किया था, मतलब इन्वेंट तो नहीं, डिस्कवर मतलब ये मेथड जो है कुकिंग का। तो ये मुग़ल दौर में इसकी प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा थी। मुग़ल दौर में बहुत ज़्यादा जो है वो दम कुक होता था, यानी उसमें आप कुछ भी दम ज़रूरी नहीं है कि मटन ही हो, इट कुड भी चिकन और बीफ, मतलब तो ये मुग़ल दौर में इसकी प्रैक्टिस काफ़ी ज़्यादा होती थी। फिर एंशियंट पर्शियन जो दौर था उसमें भी काफ़ी ज़्यादा सबक जो भी आते हो मुझे कह रहा था कि हैं गूगल पे सर्च कर हिस्ट्री ऑफ द बुक। यार अब पिछलियाँ गल्ला तो ना तो सुनो, ये बातें अच्छी नहीं है। अगर इफ़ यू वांट ना अगर आप चाहते हैं कि आपका नहीं क्या एक तो तू मनूस लग रहा है आज और ऊपर से ये क्या विकी कैमरे तेरे के लिए है, सामने तेरे आ लिए जाता है विकी ये लाइन। नहीं विकी मेरा दोस्त, विकी बहुत प्यारा लग रहा है। अब आप खुद ही डिसाइड करें कि ये मनूस किसको कह रहा है यार और क्यों किसको कह रहा है। आज से मैंने पहले विकी को इतना प्यारा लगते हुए नहीं देखा। आज तो लगेगा ये बकरा जो खिला रहा है, आज तो प्यारा लगेगा। तीन बकरे। मैंने कहा यही लोग बोल रहे हैं, मैं बोल के क्या करूँगा, मैं तो बोलता रहता हूँ और मुझे सुनते भी रहते हैं। अच्छा आपने इसकी बातें सुन ली है ना, गौर ना करना, पागल है ये। अस्सलाम वालेकुम, होप यू आर डूइंग वेल। दिस इज़ ज़ाहिर सिजाउल उस्मान, आपके सामने हूँ। और पैसे खत्म हो गया। तो अब हम अपना फंक्शन स्टार्ट करने लगे हैं, तो आपको सारों से इंट्रोड्यूस करवाते हैं। हमारा ना पहले 2 महीने गुजर चुके थे, तो आज हमने कहा फिर से एक दोस्तों के लिए गैदरिंग की जाए, जिसमें मतलब हमारे बड़े अच्छे दोस्त आए हुए हैं, लाहौर से भी आए मेरी यार दोस्त से मुराद बिलाल भाई ने जिसे पिछले ब्लॉग में कहा था कि जैम पर पे। विक्की भाई ने पिछली बार मनूस कह दिया था, मनूस नहीं है, वही जैम ही है। चले आपको मिलवाते चलते। सबसे पहले हमजा भाई आप तो इधर आए ना। द मोस्ट शाय पर तो जी ये मेरा दोस्त है जी, अफाक मेरी जान, मेरा भाई, मेरा छोटा भाई, और रियल में मैं इसको अपना बड़ा प्यारा भाई मानता हूँ। विक्की साहब बाकी मैंने थोड़ी ज़्यादा तारीफ कर दी है असल इसकी अफाक की, तो आप कुछ और कह देंगे, काम खींचेंगे। तकरीबन ओवरऑल ये जैम से ही आपको पता है मेरा फैमिली कंटेंट है, कुछ ऐसा अल्फाज यूज़ नहीं कर सकता जिसका इशू है, तो इसलिए तमीज़ से ज़रा इंट्रो करवाते चले। जी बिलाल भाई, ये दानी है मेरा जर्मन शेफर्ड दानी। मोहित बोल भी कुश्ती कुश्ती चीर दूंगा, फाड़ दूंगा। ये वो है डोलू मोलू। और ये ये इसको भी छोड़ ही दे। ये काला दज्जाल है, ये बेड़ियों से आजाद हो चुका है। थंबनेल के बाद आपको पता है कि हर व्लॉग में मतलब मरासी का किरदार अदा करता है, और ये हमारा दोस्त है हो काफी निशान सिजावल है। सिजावल को मुझे देख लिया आपने,
मीटर बाहर। ये छोटे विकी साहब के दोस्त हैं। विकी साहब, इनकी तारीफ हम तो तारीफ ही कर सकते हैं, मगर ये हमारे नुमान भाई हैं माशाल्लाह से। ये साद, ये है मतीन, ये भाई स्पेशल लोधरा से आए हैं, ये माशाल्लाह प्यारे भी हैं। उस्मान का इंट्रो करो और ये हमारे शान भाई, शान भाई की तारीफ आप करें। ये ग्रेट टिकटॉकर हैं, शानों वाले ग्रेट टिकटॉकर इनके साथ नहीं आए। चांद, ये नाम ही काफी है। चांद जैसे चांद की तरह है कि नहीं, चांद की तरफ पर घर में चांदनी चांदनी है। चलिए हमारा जी कजन है, ये हमारा कजन वतन है। ये मेरे बड़े प्यारे भाई, मेरा दोस्त और अफाक के बड़े भाई हैं। अफाक को तो आप, और अगर रहमतों की बात की जाए ना तो असद भाई रहमत नहीं है। ये हमारे बड़े प्यारे भाई है शाम भाई, जिनको हम बड़े औखा बुलाया उकाड़े से। राव वजी हमारा DPS में भी दोस्त था, उससे आयशा स्कूल में भी दोस्त था, तो नर्सरी से। हाँ, तो ये हम चड्डी बड़ी फ्रेंड हुए, तो बरादरी भी है हमारी। ये उसामा तजम्मुल साहब एक बिजनेस टाइकॉन कह लो, हर टाइम खड़े होकर कैलकुलेटर पे अपने ज़रबे मार रहे होते हैं। अभी इन्होंने बड़ा पेट्रोल स्टॉक किया हुआ था और उसकी आप नतीजा बाहर देख सकते हैं। फॉर्च्यूनर तेरी मशहूरी कर दी फॉर्च्यूनर की। भाई टेस्ट करके बताऊँ आपको? ये बाउल किसको देंगे बाप? ये बाउल सबके लिए, शरफ के लिए, सबको सवाब होगा। इस बाउल से सब में मिक्स कर दो। ये देखिए जी हमारे ब्लॉगर साहब रहता नाम है। क्या जो 3 ग्रुप बना लेते हैं ना? क्या बना लेते हैं विकी? 3 ग्रुप, उससे क्या होगा? है इधर देख के बात चिथड़े उड़ जाएंगे 3 ग्रुप बनेंगे तो। आज की रात मेरा दर्द मुहब्बत सुन ले, कप कपाते हुए हों तो की शिकायत सुन ले। आज इजहार ख्यालात का मौका दे दे, हम तेरे शहर में आए हैं मुसाफिर की तरह, सिर्फ 2-4 सवालात का मौका दे दे। हम तेरे शहर में आए हैं मुसाफिर की तरह। उम्मीद करते हैं आप सबको आज का ब्लॉग कैसा लगा ये बताएं। जी जी कैमरे आज का व्लॉग हम खत्म करते हैं। ठीक है ठीक है जी, अल्लाह हाफिज़।